नमस्कार दोस्तों, मेडिसिन रिव्यूज में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज हम म्यूसी फ्री टैबलेट का रिव्यू देखेंगे, साथ में इसके सारे यूजेस भी जानेंगे डिटेल में। दोस्तों, म्यूसी फ्री 600 इफरवेशन टैबलेट है। अभी हर कोई व्यक्ति इससे वाकिफ होता है, मगर डॉक्टर इसे क्यों लिखते हैं, क्यों प्रिस्क्राइब करते हैं, इसके बारे में मैं आपको बहुत सारी रोचक सी बातें बताऊंगा। दोस्तों, एन एसिटिल सिस्टीन इसका कंटेंट है जो आपके चेस्ट में मौजूद कंजेशन को दूर करेगा। यानी कि अगर आपको चेस्ट कंजेशन है, चेस्ट में म्यूकोस सिक्रेशन ज्यादा है, कफ ज्यादा है, जैसे कि अस्थमा में होता है, ब्रोंकाइटिस में होता है, या फिर अन्य कोई बीमारी जिसके कारण कफ ज्यादा तैयार हो जाता है। दोस्तों, कफ ज्यादा हुआ तो आपको सांस लेने में तकलीफ हो सकती है, डाइजेशन ठीक से नहीं हो सकता है, या फिर रिप्रोडक्शन ठीक से नहीं हो सकता है। ऐसे में आप एन एसिटिल सिस्टीन टैबलेट का इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि बहुत ही आसान से आपको मिल जाएगी। ये कफ को बाहर निकालने के लिए बहुत ही फायदेमंद है, पतला करके बाहर करके निकालती है। इतना ही नहीं, अगर गलती से आपके भीतर पैरास्टामोल की ज्यादा डोज हो गई, पैरास्टामोल ओवरडोज होने की वजह से आपको पैरास्टामोल की पॉइजनिंग हो सकती है। यही पॉइजनिंग होने के बाद आपको ज्यादा कफ होने की समस्या हो सकती है, सांस लेने में तकलीफ हो सकती है। तो ऐसे में पैरास्टामोल की पॉइजनिंग को ट्रीट करने के लिए यह ब्रांड का इस्तेमाल होता है। ये देखिए, यहाँ पर लंग की इमेज आपको दिखाई देगी। 20 टैबलेट आपको मिल जाएगी 480 रुपए में। इफरवेसेंट यानी कि इनो टैबलेट जैसी होती है ना, वैसी ये टैबलेट होती है, जिससे पानी में घुलाकर आपको लेना है। दोस्तों देखिए, यहां पर मैं आपको बताता हूं, इसका टेस्ट बढ़िया है, सभी व्यक्ति इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। जो व्यक्ति कैलोरी ज्यादा नहीं लेना चाहते वो ब्रांड वो व्यक्ति इसे ना ले, क्योंकि इस ब्रांड में कैलोरी ज्यादा होती है। बढ़िया तरीके से और फटाफट वो टैबलेट पानी में घुल जाती है, जिससे आप आसानी से उसे ले सकते हैं। इसे लेने के बाद आपको पेट में जलन नहीं होगी, इसोफेगाइटिस आपको नहीं होगा, और ये बहुत ही फायदेमंद है। एमजेएस हेल्थ केयर प्राइवेट लिमिटेड का ये प्रोडक्ट है, एन एसिटिल सिस्टीन म्यूसी फ्री 600 इफरवेशन टैबलेट। दोस्तों, सिर्फ पानी में आपको घुलाकर इसे लेना है। एक टैबलेट डेली लेनी है, ज्यादा इसका डोज ना ले, यही कहना चाहूंगा। अगर आपको वीडियो दी हुई जानकारी पसंद है तो लाइक शेयर करना ना भूलिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।